हेलो और वेलकम टू टीवी का पटाका यो वांस्ट आप डेस्टिनेशन फुर आल एंटिटेन में नियूस वेल दोस्तों बिग बॉस के घर से इविक्ट होने के बाद आखिर क्यों साज़त खान फूट फूट करो रहे हैं और वो भी सुंबुल का नाम लेकर जी हाँ दोस्तों सुंबुल के वज़ा से घर से बाहर आकर क्यों साज़त खान के अचानक से आँसू निकलने लगे हैं क्यों उन्हें अचानक से सुंबुल की बड़ी याद आ रही है दोस्तों हाल ही में साज़त खान ने एक इंटर्वियो के दौरान सुंबुल तौकीर खान के बारे में बात करते हुए काफी कुछ इमोशनली बताया और वो इस दौरान काफी ज्यादा इमोशनल होते हुए भी नज़र आए क्या है ये पूरी खबर बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से लेकिन अससे पहले चानल को आप जरूर सब्सक्राइब कर ले बेल आइकन को दबाना आप बलकुल न भूले वेल दोस्तों बिग बॉस सीजन 16 में साजित खान का सफर पूरे तरीके से अब खत्म हो चुका है उनका सफर जनवरी तक ही था और अब वो बिग बॉस के घर से बाहर आ चुके हैं लेकिन लगातार साजित खान इंटरव्यूस दे रहे हैं जिसमें वो बिग बॉस के घर के अंदर के कुछ लोगों के बारे में बताते हैं तो कभी अपना एक्सपीरियंस शेयर करते हैं और इसी दोरान सुम्बल तौकीर खान के बारे में पूछे गए सवाल पर साजित खान अचानक से इमोशनल हो गए और नो ने कहा कि सुम्बल मेरे लिए मेरी चोटी बहन की तरह थी मैं उसको बहुत प्यार करता था लेकिन मैं मानता हूँ कि मैं सुम्बल को बहुत ज़ादा छेड़ता भी था और आज जब मैं घर के बाहर हूँ और सुम्बल मेरे आसपास नहीं है तो मुझे उसकी बहुत ज़ादा कमी खलती है मैं इस बात का अफसोस में आता हूँ कि काश मैंने सुम्बल को थोड़ा और बड़े भाई के तरह प्यार किया होता एक बाप के तरह उसे दुलार किया होता ना कि उसको इतना परिशान किया होता वेल दोस्तों अक्सर साजित खान सुम्बल को टारगेट करते हुए नजर आते हैं साजित अगर देख ले सुम्बल को शालीन से एक मिनट भी बात करते हुए तो वह उसको एक पिता की तरह हक से डाटते हुए भी नजर आते थे लेकिन उन्होंने बताया कि यह सब वो सिर्फ इसलिए करते थे क्योंकि वो उसके लिए थोड़े ओवर प्रोटेक्टिव थे और वो चाहते थे कि किसी भी तरीके से सुमबल की इमेज़ पर कोई दाग ना लगे क्योंकि वो सुम्बुल को अपना मानने लगे थे इसलिए ग्विक बॉस के घर के बाहर आकर सुम्बुल के नाम से वो सबसे ज्यादा इमोशनल हो रहे है क्योंकि वो सुम्बुल से बहुत ज्यादा कनेक्टेट थे क्या कहेंगे आप हमें अपने व्यूस कॉमेंट करके जरूर बताएं वीडियो को लाइक और शेयर करना अपना भूल